अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद हुसैन, रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट एकेडमी की तरफ से। आज मैं आपको बताऊंगा कि हैमिल्टन के किसी भी वेंटिलेटर्स में, चाहे हैमिल्टन C2 हो, C3 हो, G5 हो, S1 हो, हैमिल्टन के जितने भी वेंटिलेटर्स हैं उसमें हम पेशेंट के ब्रीथ को कैसे आइडेंटिफाई कर सकेंगे। यानी अगर पेशेंट के अपने ब्रीथ आ रहे हों तो हम कैसे उसको आइडेंटिफाई कर सकेंगे, आज मैं आपको ये बताऊंगा इंशाअल्लाह तो। चलो जी दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि आपको जो सामने स्क्रीन में जो नज़र आ रही है ट्रायंगल, पिंक कलर की जो ट्रायंगल नज़र आ रही है, पिंक कलर की, जैसे 2 के बराबर में जो पिंक कलर के ट्रायंगल है, उसके अलावा 4 के बराबर में जो पिंक कलर का ट्रायंगल है, जो 6 के बराबर में पिंक कलर का ट्रायंगल है, और इसके अलावा 8 और 10 के दरमियान जो ट्रायंगल है पिंक कलर का, और इसके अलावा 12 और 14 के दरमियान जो पिंक कलर है, ये शो करता है कि पेशेंट की ब्रीथ है। ये जब बनेगा तो इट मीन्स पेशेंट की ब्रीथ को शो करता है ये। और इसके अलावा प्रेशर टाइम ग्राफ में आपको नेगेटिव डिफ्लेक्शन इंस्पायरेटरी फेस में आपको मिलेगी। तो